राजस्थान के मौसम को लेकर आई बड़ी अपडेट। राजस्थान में आगामी 4-5 घंटों के दौरान एक बार फिर से राजस्थान में बारिश आंधी की गतिविधियां बढ़ने वाली है। तो नमस्कार किसान साथियों, राजस्थान मौसम चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। राजस्थान में एक बार फिर से मौसम बदला है और आगामी 4 से 5 घंटों के दौरान राज्य के ज़्यादातर इलाकों पर बारिश आंधी की गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली है। जहाँ पर राजस्थान के कई इलाकों पर गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है, तो कुछ इलाकों पर बारिश की गतिविधियाँ भी इन दिनों देखने को मिल रही है। भारत में मानसून के प्रवेश के साथ ही राजस्थान में प्री मानसून की बारिशें शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में इस वीडियो में जानेंगे कि आगामी 4-5 घंटों के दौरान किन इलाकों पर बारिश होने की संभावना है। पर उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ राजस्थान के किस जिले, गांव या शहर से इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमने ज़िले का नाम ज़रूर से लिख दे। चाहते में ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते। बता दें कि आगामी 4-5 घंटों के दौरान राजस्थान की राजसमंद, सिरोही, उदयपुर जिले और इसके आसपास के कुछ क्षेत्रों पर अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। कुछ इलाकों पर तेज अंधड़ भी यहाँ पर चलती हुई आगामी 4-5 घंटों के दौरान नजर आने वाली है। इसके अलावा भी डूंगरपुर, भीलवाड़ा, बाड़मेर, चित्तौड़गढ़, जालौर, प्रतापगढ़ के कुछ इलाकों पर भी हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश आने की संभावना है। कुछ इलाकों पर यहाँ पर भी आंधी चलती हुई आपको नज़र आने वाली है, यानी कि दक्षिणी राजस्थान के ज़्यादातर इलाकों पर मौसम खराब दिखेगा। पश्चिमी राजस्थान के भी कुछ बाड़मेर जैसे इलाकों पर और जालौर के कुछ स्थानों पर मौसम खराब से दिख सकता है। बाड़मेर, बालोतरा, जालौर और सांचौर के कुछ इलाकों पर भी मौसम खराब दिखने वाला है। जहां पर बीते 24 घंटों के दौरान भी राजस्थान के कई इलाकों पर बारिश की गतिविधियां दर्ज की गई है। धूल भरी आंधी कई स्थानों पर कल चलती हुई नजर आएगी। सर्वाधिक बारिश से हनुमानगढ़ के नौहर में लगभग 53 mm दर्ज की गई, जबकि कहीं कहीं पर उष्ण दिन भी देखने को मिला। राज्य में सर्वाधिक अधिकतम तापमान बाड़मेर में देखने को मिला, जहां पर तापमान 47.6 डिग्री सेल्सियस के आसपास से पहुंच गया, जो सामान्य से लगभग 5 डिग्री सेल्सियस अधिक है। वहीं सर्वाधिक न्यूनतम तापमान है वो राज्य में 12 के अंता में देखने को मिला, जहाँ पर 31 डिग्री सेल्सियस तापमान बीते 24 घंटों के दौरान दर्ज किया गया है। आप राजस्थान के किस ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमने ज़िले का नाम ज़रूर से लिखें ताकि आपको मौसम की जानकारी दे सके। और इस चैनल को मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।